और ये महेंद्र हैं जो बोझ अपना ले रहे हैं, भैया लेके आ रहे हैं। बांध दिया है बंधा, अभी उसको पता चलेगा उधर जब खोलने जाएगा तब। बांध दे ले वाली महेंद्र, आराम से जाए, कौन दिक्कत नहीं, घोड़ा पे चढ़ के जाए, कौन दिक्कत नहीं। अच्छा ठीक है, हैं?